इसका अपना नया नाम रखा, स्लीप साउंड। हाँ, गजब है भाई। हमारा एक चेला है कपिल, बहुत बचता है उसको। ट्रेन में हम ले गए उसको, तो वो बर्थ जो होते हैं डब्बे में सीटें, उसको नीचे, हम ऊपर। गुरु तो हमेशा ऊपर ही रहेगा, वो नीचे भैया। ट्रेन की खटपट की आवाज तो भाड़ में। पूरी रात अब अब हमें लगे फंस गई। फिर एकदम से अरे कहीं अब छूट गई, छूट गई, छूट गई, छूट गई। जिंदा है, जिंदा है, जिंदा जिंदा। हाँ, नहीं तो वो जब वो बीच में, और एक बार ऐसा हुआ आगरा की लगभग, हमारी तो नींद नहीं लगी, हमें पता था आगरा की लगभग। इतने पे वो टन्ना गया, फिर नहीं बोला कुछ। आधा मिनट हमने झांक के देखा, हमने गया तो नहीं, लेकिन जैसे ही झांके तुरंत अरे तो हमें